आइए आज मैं आपको बताता हूँ ये जो कॉइल वाइंडिंग हो रही है मशीन पर, ये एक्चुअली हाई स्पीड पंखे की वाइंडिंग हो रही है जो कि 6 लेयर में रहती है। और ये आपकी स्टार्टिंग की कॉइल बन रही है। 6 लेयर में बनाकर उसके बैठाना होता है कॉइल में, और जो कि आप 200 टन दे सकते हैं। तो इसे बारीकी से घुमाना होता है। खैर मुझे एक्सपीरियंस है तो मैं अपना स्पीड में अपनी पूरी रफ़्तार से घुमाता हूँ। तो कृपया आप अगर बनाएं तो समझ से बनाएं, नहीं तो तार आपकी बर्बाद हो जाएगी। तो उसे देख कर बनाएं।